हाँ जी, सत श्री अकाल दोस्तों, तुहाडा स्वागत है जी साडे यूट्यूब चैनल हरीका जॉब अलर्ट दे उत्ते। दोस्तों जेकर तुसी चैनल नूं पहली बार विजिट कर रहे हो, चैनल नूं सबसक्राइब कर लो, बैल आइकन दबा लो हर नवीं अपडेट दे लई। ते दोस्तों अज तुहाडे लई अपडेट लैके आ गए हैं जी बाबा फ्री यूनिवर्सिटी ऑफ हैल्थ साइंसिस फरीदकोट वालों। तो दोस्तों क्लर्क दीयां पोस्टां दे लई क्लर्क प्लस कैशियर ते ओनली क्लर्क इन्हां पोस्टां दे लई रिक्रूटमेंट प्रोसैस होया सीगा। पहला रिटन टेस्ट होया सी, उस तो बाद टाइपिंग टेस्ट रखा गया सी। ते टाइपिंग टेस्ट दे विच अंग्रेजी प्लस पंजाबी टाइपिंग बोथ टाइपिंग होणियां सीगियां। ते इहदे विच दोस्तों 24 या 25 कैंਡੀਡੇਟ बुलाए सीगे। असीं पहलां भी वीडियो अपलोड कीती हुई आ, उहदे विच टाइपिंग संबंधी इंस्ट्रक्शनस भी दित्तियां गईयां ने, तुसीं ओह वीडियो साडे चैनल ते जाके चैक कर सकदे हो। तो दोस्तों इन्ने कैंਡੀਡੇਟ बुलाए सीगे ते उहदे विचों काफ़ी कैंਡੀਡੇਟਸ टाइपिंग टेस्ट क्लीयर नहीं कर पाए। तो दोस्तों वो कैंਡੀਡੇਟ ਜਿਹੜੇ क्लीयर नहीं कर पाए वो रिक्रूटमेंट प्रोसैस ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਬਾਹਰ हो चुके हैं। तो काफ़ी कैंਡੀਡੇਟ सानू पुछ रहे सी कॉल्स करके मैसेजेस करके कि सर उन्ने ही कैंਡੀਡੇਟ बुलाए आ जिन्नियां पोस्टां ने, इहदे विच घपला होना, इहदे विच पैसा चलना। तो दोस्तों वो सारे वहम कढ़ दो ते नैक्सट जिहड़े कैंਡੀਡੇਟ वेटिंग लिस्ट दे विच सी वो बुला ले गए ने ते इहदे विचों 19 कैंਡੀਡੇਟਸ बुलाए गए आ दोस्तों। तो तुसीं देख सकते हो कि 19 कैंਡੀਡੇਟਸ तो टाइपिंग क्लीयर नहीं हुई, तो नैक्सट 19 बुलाए गए ने। तो तुहाडा जिहड़ा टाइपिंग टेस्ट होना है 18/8/2020 नूं होना है। तुसीं अपना नाम चैक कर लेना। तो ये वो पोस्टां आ दोस्तों जिहड़ियां अमृतसर पटियाला ते अंबेडकर कॉलेज मोहाली दे विच क्लर्क रखने आ। तो दोस्तों ऑल दी बेस्ट है सारे कैंਡੀਡੇਟਸ नूं साडे वल्लों। बाकी जिहड़ी इहदे विच टाइपिंग स्पीड है दोस्तों 30 शब्द प्रति मिनट की मंगी गई सी। तो दोस्तों उस अनुसार तुसीं अपनी तैयारी रखनी है। 18/8/2020 नूं तुहाडा टैसट है। तो बाकी जानकारियां लई तुसीं साडे चैनल नाल जुड़े रहना। तो दोस्तों एक गल होर दस दईए कि जिहड़ियां 4000 पोस्टां अलॉट कीतियां सी पंजाब गवर्नमेंट ने हैल्थ डिपार्टमेंट दे विच, वो भी आउट हो चुकियां ने। उहदे संबंध विच असीं साडे WhatsApp ग्रुप ते ऑलरेडी अपडेट कर चुके हैं। तो जेकर तुसीं भी WhatsApp ग्रुप की मैंबरशिप लेना चाहुंदे हो, WhatsApp नंबर डिस्क्रिप्शन दे विच दित्ता गया। लाइफ टाइम मैंबरशिप विद इन 100 रुपीज़ तुहानूं प्रोवाइड करवा रहे हैं। तो बाकी जानकारी लई जुड़े रहना, चैनल नूं सबसक्राइब करो। धन्नवाद दोस्तों, सत श्री अकाल।